करने वाला है डर यानी फियर के बारे में। तो दिल थाम के बैठिए और कुर्सी के पैर बांध दीजिए कि हम लोग चलने वाले हैं एक ऐसे अनोखे सफर में जिसका नाम है डर। अंकित एक किराए के घर में रहता था। जब उसका प्रमोशन हुआ था तो वह उस घर में शिफ्ट हुआ था। राम टोपे अंकल अंकित अंकल केयर पे करने का अंकल ना तो चल पाते थे और ना तो बोल पाते थे। एक सुनसान रात अंकित ने दरवाजे पर खटखटाने की आवाज सुनाई। धीरे धीरे खटखटाने की आवाज बढ़ गई। अंकित डर के मारे उठ गया। जब उसने समय देखा तो सुबह के 3 बज रहे थे। दरवाजे पर अभी कोई खटखटा रहा था। जब उसने दरवाजा खोला तो वहाँ कोई नहीं था। उसे लगा कि अंकल आंटी को कोई दिक्कत थी। तो वो नीचे चला गया। वहाँ पर उसने राजू को देखा। राजू, क्या बात है? राजू की तरफ बढ़ने लगा और Trink
that's why I gave him less marks. Sir, आपको मैं realize करा के दिखाऊंगी कि मेरा बच्चा good marks deserve करता है. Tillu, आओ. Yes. A B C D करके दिखाओ. Big letters or small letters? Small letters. Small A, small B, small C, small D. Sir, देख लिया आपने? Yes, ma'am. आपने maths में भी बहुत कम marks दिया है. 1+1 आपको विश्वास नहीं होगा हमारे फैमिली में सबसे तेज इंग्लिश यही बोल लेता है. बोलो इंग्लिश इंग्लिश इंग्लिश. सर देख लिया ये कितना है. मैम यू कैन कम टुमारो आफ्टर द स्कूल और हम बात करेंगे. सॉरी मिस्टर जयेश दिस वाज अ प्रैंक कॉल ऑन यू. वी आर फ्रॉम अपना एफएम एंड आई अपोलोजाइज सर. ओके but Tillu is a wonderful giant. Before the thought of the day, let's go on a short break. क्या आपको गले में दर्द है? हाँ. क्या आपको कफ है? हाँ. क्या आपको सर में दर्द है? हाँ भाई हाँ. विक्स की गोली लो. विक्स की गोली लो हिचकी दूर करो. विक्स की गोली लो हिचकी दूर करो. विक्स की गोली लो हिचकी दूर करो. वेलकम बैक लिसनर्स. द थॉट ऑफ द डे इज दे शुड नॉट प्रेशराइज स्टूडेंट्स. इफ यू विल शो लव टू देम दे विल बी सक्सेसफुल इन देयर लाइफ. एंड थैंक यू फॉर ऑल द टीचर्स who are very hard working for all the students. And this song is dedicated to all the teachers. Just a young one with a quick fuse. I was rather sorry. Just a young one with a quick fuse. I was upright, wanna let loose. I was dreaming of bigger things and wanna leave my old life behind. Not a yes sir, not a follower. Fit the box with the mole and the seat in the foyer. Take a number. I was lightning before the thunder, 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 thunder. Feel the thunder, lightning and the thunder, thunder, thunder. Feel the thunder, lightning and the thunder, thunder, thunder. Hello, good morning, namaste, salam. You are listening to channel 101.3 and here I am, your own RJ Kasturi. And I'm back in this amazing weather with a very interesting and important topic for the day. Books. It's rightly said, reading is to the mind what exercise is to the body. As we all know, books have been an important part of our lives always. So with this, I would love to invite my callers to give me a call and share their experience with books. Let's see who our first caller is. Ding, ding. Good morning, my dear friends. I am your RJ Kasturi and please share your experience with books. Good morning, RJ Kasturi. I'm Elvina from Lucknow. I am a big fan of yours because I like the way you speak and the interesting topics to talk about. So let me tell you my experiences about reading books. Books came into my life all of a sudden. It happened that one day I was going to my grandparents' house by a train. I bought a book although I didn't like reading books, but I had no other option because it was a two-day journey and I had to pass the time. As I started reading the books, I didn't came to know how a two-day journey became a two-minute journey. I was so much into the book, I even forget to have my meal. The book was so amazing and fabulous that I couldn't take my serving from the book. So that's where my journey of reading books started. Now I have my own huge library. So this was my experiences about reading books. Thank you for sharing this wonderful experience. Reading books is very important. Let's see who our second caller is. Ding, ding. Good morning, my dear friend. I am RJ Kasturi. Please share your experience with books. Good morning, RJ Kasturi. I am Moinab and I study in class 10 in DPS Antipuram. I would like to say books are like addiction and I got this from my school.
Till class 5, books used to horrify me. But then we started with dear activity at school. In this activity, we can read any book of our own choice. Through this activity, my love for the books increased and it diversified my interest. It helped me in scoring good marks. With this, I would like to say, books do wonders in one's life. Thank you for sharing this experience, Moina. It's very true. Books do wonders in many people's lives. Let's see what the caller is. Ding, ding. Good morning, my dear friend. I'm Arjun Kasturi. So what's your name and please share your experience with books. Hello, Arjun Kasturi. I hope you're doing good. My name is Amana Mehndi and I'm from Mumbai. I'm so excited and happy that I'm finally on my favorite EFL. Today, I'm going to tell you my beautiful experience of reading books. So my experience started in Nainital when I was walking on those beautiful streets. When I saw a bookseller, I asked him to give me the best book on his stall. So he gave me a very inspiring book. It was the story of Sir A.P.J. Abdul Kalam. After reading the book, I thought that even I should not take a backseat in my life. So now, I'm a well-known artist in my town. I would say that every book has a hidden inspiration in it. And yeah, everyone should read books. At the end, I will request you to play my favorite song, Unstoppable by Sia. Thank you for sharing this wonderful experience, Amana. A.P.J. Abdul Kalam sir is a great man indeed. Let us listen to this wonderful song. Upon my armor, I'll show you how strong I am. Upon my armor, I'll show you that I am. I'm unstoppable. I'm for sure with no breaks. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need barriers to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today, unstoppable today, unstoppable today, yeah, I'm unstoppable today. So with this beautiful song, I would like to end it. Let us have a break with some pagodas and enjoy this rainy day. So, Dad, aap sabhi jawanon se ek sawal, Melody itni chocolatey kyun hai? खुद जान जाओ। नया सेंटर फ्रूट कैसी जीभ लपलपाई। हेलो गुड मॉर्निंग आई होप आप सब अच्छे हैं और आप अपना ख्याल रख रहे हैं। मैं हूँ आपके आरजे आरजे सुमानी और आप सुन रहे हैं आपका फेवरेट शो कला दे शाला। इनसिक्योरिटीज किसको नहीं होती, बहुत सारी चीजों से होती हैं, पर आज आपको आपकी फेवरेट आरजे कौन सी इनसिक्योरिटीज के बारे में बताने वाली हैं। सो लेट्स हियर इट आउट। फॉर दिस आई विल लाइक टू कॉल आपकी फेवरेट, हमारी फेवरेट, हम सबकी फेवरेट फेमस ऑथर सोनाक्षी टू टेल वन ऑफ हर इंसिडेंट्स। हाय, मैं हूँ सोनाक्षी और ये है मेरी स्टोरी। एक दिन मैं स्कूल से वापस आ रही थी कि मेरा पैर एक पत्थर से लड़ा और मैं गिर गई। मेरे चेहरे पे चोट लग गई। चोट तो ठीक हो गई पर उसकी वजह से एक बहुत गहरा निशान मेरे चेहरे पर आ गया और वो बहुत खराब भी लगने लगा। उसी समय मेरे स्कूल में एक डिबेट कंपटीशन भी चल रहा था जिसमें हम लोग को सबके सामने एक टॉपिक पे एक स्पीच देनी थी, बट ऑफ कोर्स मेरे अंदर कॉन्फिडेंस नहीं बचा था। शाम को जब मेरी नानी मुझसे मिलने आई और उनको इन सबका पता चला, तब उन्होंने मुझे कुछ ये बताया जिसने मुझे बिल्कुल चेंज कर दिया। तो चलिए आगे कंटिन्यू करने से पहले सोनाक्षी मुझे लग चुकी हो प्रैंक कॉल। या लेट्स डू इट। रिंग रिंग, क्या मैं अनन्या से बात कर रही हूँ? यस अनन्या मिश्रा। हाँ जी, पर आप कौन? मैं आपकी मम्मा की दोस्त रश्मि बोल रही हूँ। क्या मुझे उनका नंबर मिल सकता है? हाँ जी जरूर आंटी, 987671। वैसे आंटी आपको मेरी मम्मा का नंबर क्यों चाहिए? मुझे आपको एक राज बताना है। कैसा राज? कौन सा राज? मुझे तो उन्हें तुम्हारे लेटेस्ट एग्जामिनेशंस के रिजल्ट बताने हैं और मुझे ना खुशखबरी देनी है कि तुम्हारे सबसे कम नंबर आए हैं। नहीं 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 आंटी, आई रिक्वेस्ट यू कुछ मत बताइए। मैथ्स दिस इज आरजे सुहानी फ्रॉम कला निशाला, नो नीड टू वरी। मैं थोड़ी देर के सीरियसली बहुत ज्यादा डर गई थी। घर
पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें। हम कोनो माही वाही नाही, ई हमरी तलवार और ये तोप का गोला। Snickers, whenever you are hungry. मेरी नानी ने मुझे ये समझाया कि आउटर ब्यूटी से ज्यादा जरूरी होता है इनर ब्यूटी। हमारे अच्छे सोच विचार इंटेलिजेंस ये सब कुछ इनर ब्यूटी को दर्शाते हैं। तो बस अब क्या था, मैं समझ गई और मैंने सक्सेसफुली अपना डिबेट कॉम्पिटिशन कर लिया। एंड गेस व्हाट, आई वॉन। वाह, बहुत इंस्पायरिंग था। ओह अत्या, कॉल कमिंग, लेट्स बिगिन। हेलो, क्या मैं गला रिश्ता के स्टूडियो में बात कर रही हूँ? जी, मैं आपका इनसिक्योरिटी का इंसिडेंट सुन रही थी और मुझे भी अपना एक इंसिडेंट याद आया। मैं अपनी इनसिक्योरिटी एक सॉन्ग के थ्रू बताना चाहूंगी। ओह श्योर श्योर, सॉन्ग का नाम इनसिक्योरिटी बाय जेफ ग्लिम। ओके सुहानी, तुम्हें पता है क्या करना है? कमिंग राइट अप। Thank you for listening to our show. चलो तो, bye. Bye. तो चलिए, अब आप सबका धन्यवाद। आप खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और स्वच्छता बनाए रखिए। Thank you. Good afternoon, Lucknow. Hello, namaste, sat sri akal, adab. तो कैसे हैं आप जनाब? अरे आप लखनऊ में, तो मुस्कुराइए तो सही। So you are listening to favorite show, Halloween का कदू, on Radio City 98.70 FM. तो डर किसको नहीं लगता, किस चीज से नहीं लगता? डर सबको लगता है, किसी को छिपकली से तो किसी को अंधेरे से, किसी को ऊंचाइयों से तो किसी को गहराइयों से, डर सबको लगता है। तो आज हमारे साथ एक स्पेशल गेस्ट, आपके मेरे सबके फेवरेट आरजे आदित्य। सो हेलो एवरीवन, मैं हूँ आरजे आदित्य और आज मैं आपके साथ अपने कुछ फियर्स शेयर करने वाला हूँ। जैसे कि मेरा सबसे पहला फियर है छिपकली का। जब भी मैं कोई छिपकली देखता हूँ मुझे तो ऐसा लगता है कि वो बस एक एलिगेटर है और अभी आके मुझे खा जाएगा। मेरा जो दूसरा फियर है वो है स्ट्रे डॉग्स का। मुझे नॉर्मल डॉग से कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन स्ट्रे डॉग्स जब भी मुझे देखते हैं ऐसा लगता है कि वो बस मेरे दुश्मन ही हैं, अभी आके मुझे खा जाएंगे। सो मेरा तीसरा डर बहुत ही कॉमन है, आप में से ज्यादातर लोग को ये डर होगा। मेरा बड़ा एरियल दाग हटाए, खर्चा बढ़ाए, बजट में आए, तो एरियल से अपने कपड़ों के दाग हटाइए और खर्चे घटाइए। अरे भैया, इस टॉपिक पे मेरा तीसरा डर जो है, अभी तो बहुत टाइम है, पर ना भी हम भी आए तो एक प्रैंक कॉल तो करते हैं। आर यू रेडी आर्य आदित्य? ऑफ कोर्स, तो चलिए प्रैंक कॉल करते हैं। हेलो हेलो, मैं हविश बोल रही हूँ। हाँ एक्चुअली मैं हविश ने प्रिंसिपल ऑफिस से बोल रही हूँ, आपके फादर यहाँ पे आए हुए हैं, आप उनसे बात कर सकती हैं। हेलो महवेश। हेलो पापा, आप स्कूल में क्या कर रहे हो? वो सब छोड़ो, पहले मुझे ये बताओ कि तुम्हारे मार्क्स इस बार इतने कम क्यों आए हैं? सॉरी पापा, सॉरी। मैंने तुम्हें फ्रीडम दे रखी है, इसका मतलब कि तुम कुछ भी करोगी? नहीं पापा, प्लीज पापा सॉरी, आई एम रियली सॉरी पापा, सॉरी। पास घर आओ, मैं तुमको बताता हूं। नहीं पापा, नहीं पापा सॉरी सॉरी। मैं महवेश, इट्स अ प्रैंक कॉल। आई एम आरजे आशी फ्रॉम हेलोवीन का कद्दू शो एंड आप बन गई हमारे शो की कद्दू। प्लीज आज के बाद ऐसा प्रैंक मत करेगा, मैं तो डर ही गई थी, सॉरी महवेश। सो मेरा तीसरा डर है स्टेज फियर। स्टेज फियर आप में से बहुत सारे लोगों को होगा। जब भी मैं स्टेज पे आता हूँ वो सारी निगाहें जो मुझे देख रही होती हैं, मुझे ऐसा लगता है कि अभी मुझे खा जाएंगे। और मेरा जो चौथा डर है वो है मेरे क्लास टीचर। सिर्फ मेरा ही नहीं, पूरे क्लास का डर है।
लेकिन वो बहुत ही स्वीट है, वी ऑल लव हिम। सो ये थे मेरे कुछ डर, थैंक यू वेरी मच। हेलो, आज मैं आशी में रिदम बोल रही हूँ, मैं आपकी बहुत बड़ी फैन हूँ, ये मेरा फेवरेट शो है। थैंक यू रिदम। तो जो मेरा डर है वो है मकड़ियों का डर। तो मेरे सामने वाली खिड़की पे एक मकड़ी का जाला रहता है। अब उस मकड़ी के जाले को देखने के बाद ऐसा लगता है कि मकड़ी 8 पैरों वाला मॉन्स्टर है और मेरे को अभी आके खा जाएगा। रिदम सच में ये डर तो मुझे भी है और आई गेस काफ़ी सारे लड़के उसको भी यही डर होगा। थैंक यू रिदम आप हमारे शो के साथ जुड़ी। So thank you everyone for listening our show Halloween Kakadu on the on 98.7 FM. Bajate raho. Stay tuned. We will come tomorrow at this time. I'm RJ Michelle. Hope you all are doing good and are safe. So what is security? Insecurity is something we all have. I also have my insecurity. My insecurity is that I'm always worried that what will people say about me, what will they think about me, but no. You should never do that. Just love yourself and people will start loving you. I know, you'll also have some insecurities. So come on, share with us at 900786. Hello, am I talking to Andy Michelle? Hi. Talking to Ajay Michelle. Hi, who's this? Hello, I'm Chandni Gupta. I work with Amazon. Oh, nice. I think this is just a waste of time, but still I want to tell you my insecurity. My biggest insecurity is that I'm jealous of my colleague as she got a promotion last month, but I'm still at the same position from the last 2 years. What a destiny. Oh, Miss Chandni, मुझे भी 2 साल से promotion नहीं मिला है, but still, stay happy. Oh wait, my boss is here. I have to hang up. Thank you for your advice. So, who's our next caller? Hello, I'm Anvesha. Hi, Anvesha. Something that makes me insecure are my relatives. That they're always comparing me with their children, and they also start judging me on my dressing sense, my looks, and all the act I do. Oh, Miss Anvesha, we all have that kind of toxic relatives. Have you heard that saying, ek kaan se suno, doosre se nikal do? Just do that. Thank you, Ajay Michelle, for such an amazing advice. So, who's the next one? Hello. Hello. Hi. I'm Rifa. I'm an IIT professor. My insecurities are that my students do not pay attention towards their studies at all. They are more interested in social media platforms rather than in their studies. Please give some advice. Oh, Ms. Rifa, nowadays social media is solution to everything. Aap Instagram pe account kholi lijiye. I think so, you're right. Okay, thank you. I'm hanging up. I have a meeting to attend. So, everyone, we have a special celebrity guest in between us. Please welcome Lisa from Blackpink. Blackpink in your area. Hey you all, I hope you all are doing great and thank you Auntie Michelle for inviting me on this show. My insecurities are... Oh wait, you also have insecurities? Yes, I have insecurities too. My insecurities are the way I look, what people will think about me and sustaining the success that I've achieved till now. And I'm also insecure about will I be able to achieve anything in the future or not. To all the people who are insecure, always remember, confidence is this song is dedicated to everyone who are insecure.
एक बार जोरदार तालियां सारे बच्चों के लिए। अमेजिंग सेशन और सच में बहुत अच्छा लगा यहाँ पर आकर के। यू नो यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं और मुझसे कहा भी गया था कि थोड़ा सा बच्चों को बताइएगा अबाउट व्हाट इज रेडियो। मैं खुद आज तक नहीं समझ पाया हूं कि व्हाट इज रेडियो, बिकॉज यू लर्न एवरी डे। कुछ ना कुछ ऐड होता है लाइफ में, डर लगता है। यहाँ पे कितने ऐसे बच्चे जिनको स्टेज पे आने में डर लगता है। तो अगर ऐसा है आपके साथ में तो आई गेस दिस इज द बेस्ट क्वालिटी, बिकॉज आप कॉन्शियस होते हैं किसी चीज पे फोकस करने के लिए और फोकस इज वेरी इंपॉर्टेंट। मैं आज भी यहाँ पर हूं तो कहीं ना कहीं वो 100% कॉन्फिडेंस नहीं है जो मैं अंदर से फील कर रहा हूँ। बाहर वालों को तो कुछ भी लग सकता है, आप एक्टिंग कर सकते हो, बट वो जैसे मेरे चैनल की फ्रीक्वेंसी भी है 98.3, तो मैं 98.3% कॉन्फिडेंस तो हूँ, बट थोड़ा सा वो जो है वो अभी बाकी है। सो मेरे साथ में क्या होता था, आई विल शेयर 2 to 3 एक्सपीरियंसेस व्हाट इज रेडियो, क्योंकि ना मैं 5 मिनट में 7 मिनट में आपको रेडियो बता पाऊंगा कैसे काम करता है या आरजेस कैसे बोलते हैं। हर एक का अपना स्टाइल होता है, मेरा अलग है, सोना का अलग है, और हमने जिनको सुना उनका अलग था, और इट चेंजेस विद लाइक टाइम। और पहले के जमाने में जब रेडियो शुरू हुआ था तो ये आकाशवाणी का लखनऊ केंद्र है ना, ऐसे बोला जाता था। फिर उसके बाद में रेडियो थोड़ा सा और चेंज हुआ, और जब फिल्मी गाने आए तो हम सारे आरजेस के आई शुड से ग्रेट ग्रैंडफादर भाई और बहनों है ना, अमीन सयानी साहब अभी सयानी से आरजेस सयाने हो गए थोड़े। तो अब क्या है, अब तो एक अलग चीजें हैं, और सोशल मीडिया आने के बाद से आरजेइंग थोड़ा सा और भी ज्यादा, मतलब लाइक पहले मुझे लखनऊ में लोग सुनते थे, अभी जैसे बर्थडेज वगैरह होती तो कोई केरला से गिफ्ट भेज रहा है, कोई आंध्र प्रदेश से भेज रहा है, कोई राजस्थान से भेज रहा है। सो कहां पे बैठा हुआ इंसान आपको कंज्यूम कर रहा है, यू नेवर नो। तो आपको और ज्यादा कॉन्शियस होकर के बोलना पड़ता है कि किसी के सेंटिमेंट हर्ट ना हो, बिकॉज इफ यू कैन ऐड समथिंग ये बहुत अच्छी बात है, और अगर आप ऐड नहीं कर सकते तो वो थोड़ा सा कुछ मत करो, फिर जस्ट गो एंड इन्फॉर्म देम एंड कम। ओके, सो नाउ कमिंग टू माय जर्नी, तो क्या होता था जब मैं आपके जैसा मैं भी स्कूल में जब पढ़ता था तो हमारे यहाँ क्या होता था, बिकॉज अब जितनी अपॉर्चुनिटीज होने लगी या आपके स्कूल में जितनी अपॉर्चुनिटीज होती उतनी मेरे स्कूल में नहीं होती थी। हमें सिर्फ 2 बार माइक देखने को मिलता था, 15th of August एंड 26th of January। उस पर भी हम लोगों को, मैम रिलेट कर रही होगी इस बात से, उस पर भी क्या होता था कि जब हम लोग जाते थे तो मेरा हमेशा से बड़ा मन करता था कि मैं कुछ करूं, कहीं आऊं तो पता लगे, कहीं से जाऊं तो पता लगे, मतलब वो भीड़ का हिस्सा नहीं बनना, कुछ अलग करना है। लेकिन माइक फियर, तो क्या होता था कि जैसे मैं कोई भी स्पीच तैयार करता था या कोई भी पेट्रियोटिक सॉन्ग तैयार करता था तो यू नो बहुत सारी चीजें होती, नहीं ये नहीं बोलना है, ये वाला नहीं चलेगा, वो वाला नहीं चलेगा, टू मेनी रिस्ट्रिक्शंस, तो ये चीजें होती थी। तो मैं क्या करता था, मैं नाम लिखवा लेता था, प्रैक्टिस करता था 6-7 दिन, क्योंकि उसी बहाने क्लास बंक करने का मौका मिलता था, है ना, तो ऐसा होता था। उसके बाद में क्या होता था कि जब 15th of August होता था, 7 बजे हम लोगों को वहां रिपोर्ट करना पड़ता था और फिर माइक पे आने वाला होता था, तो मेरे ही टीचर एक होते थे तो वो एंकरिंग करते थे। आई थिंक सारे लोग मुझे देख पा रहे हैं, ओके। सो मेरे ही टीचर एक होते थे कोई भी, वो एंकरिंग करते थे, वो कहते थे कि अभी यार, तो मैं ऐसे खड़ा होता था पीछे, सर इसके बाद मेरा। और फिर जब बिल्कुल मेरा आने वाला होता था तो मैं वॉशरूम चला जाता था, मेरी लास्ट ब्रह्मास्त्र होता था कि वॉशरूम चले जाओ वहां से, तो इट्स अ नेचर कॉल, कोई रोकेगा नहीं। फिर उसके बाद में जिस वक्त वो लड्डू बट रहे होते थे मैं जल्दी से जाता था, विजय विश्व तिरंगा प्यारा झंडा ऊंचा रहे हमारा करके आई जस्ट डू दिस एंड मैं आ जाता था। और मैंने कभी नहीं सोचा था कि एक ऐसा वक्त आएगा कि रेडियो और इसी माइक जिससे मैं भाग रहा हूँ वो मेरी लाइफ का हिस्सा बन जाएगा। मैं सुबह 6 बजे उठूंगा तो मुझे स्टेशन पे पहुंचना है, और फिर मैं रात में भी हूं तो आई एम डूइंग थिंग्स स्क्रिप्टिंग एंड एवरीथिंग फॉर दिस माइक। तो ये मेरे साथ में हुआ। अच्छा, हाउ ये बैठ सकते हो ना, हाउ रेडियो चेंज माय लाइफ इज अ वेरी वेरी गुड थिंग। क्या हुआ, रेडियो ने मुझे एक बहुत बेहतर इंसान बनाया, बिकॉज व्हेन यू लिव विद द पीपल, जब आप आपको रोज फोन आता है किसी माँ का एंड शी सेज की प्रतीक तुम्हारा हो ना, वो गला आज बैठा हुआ है, तुम एक काम करो, तुम अपनी मम्मी को बोलो रात में तुम्हें गुड़ खिलाए तो गला सही होगा। सो ये केयर मिलती है। कोई तुम्हें फोन करके कहता है यार प्लीज मुझे ऑल द बेस्ट बोल दो आज मेरा एग्जाम है, कितने बच्चे ऐसे हैं जो स्कूल जाते हैं, कितने ऐसे टीचर्स हैं जो स्कूल जाते समय हमको ट्यून करते हैं अपनी गाड़ियों में और देन दे से थिंग्स। तो मेरी लाइफ का एक बहुत अच्छा इंसिडेंट हुआ,
मैं बहुत ऑनेस्ट हूँ रेडियो पे। कई बार तो ऐसा होता है कि मैं बहुत सारी ऐसी चीजें जो जो मेरे घर वालों को नहीं पता होता है, वो उनको रेडियो से मालूम पड़ती है। एंड आई ओन माई सिटी। आप किसी भी जगह पर रहो, अगर आपको उसमें राज करना है किसी भी जगह पे, अगर आपको अपनी क्लास का भी बेस्ट स्टूडेंट बनना है या अपने अपने ग्रुप का बेस्ट टीचर बनना है या जो भी आपको बनना है, सो एक क्वालिटी आनी बहुत जरूरी है, आपको ओनरशिप लेनी पड़ेगी। ओनरशिप डे बाय डे आती है। ओनरशिप का मतलब ये नहीं कि मैं यहाँ का दादा हूँ। ओनरशिप का मतलब ये कि यहाँ पर अगर कोई पर्दा खराब है तो अरे मेरा स्कूल है यार, चाहे वो स्टूडेंट हो, चाहे वो टीचर हो, चाहे वो कोई भी हो, ये मेरी चीज है, ये गमला ऐसे क्यों रखा है, आई विल डू दिस। केयर, एक पर्सनल केयर जब आप करते हो तो सिटी को मैं उसकी केयर करता हूँ, बिकॉज आई थिंक ये पूरी मेरी फैमिली है ये। और मैं बहुत पॉजिटिव हूँ। अभी हम बैठे हुए थे एंड हमारी और नीरू मैम की एक कुछ ऐसी कॉन्वर्सेशन हुई थी, शी सेड समथिंग अबाउट लखनऊ एंड आई सेड नो मैम ऐसा नहीं है, तो वो एक अंदर से आता है कहीं ना कहीं। सो रेडियो में क्या हुआ कि मैं एक बार ऐसी रेडियो पे बात कर रहा था, और ये इंसिडेंट मेरे साथ 2-3 साल पहले हुआ। एंड आप लोग बोर तो नहीं हो रहे ऐसा? सोना जरूर हो रही होगी, सोचोगी अरे यार मुझे खड़ा कर दिया। ओके, सो व्हाट हैपेंड विद मी कि आई जस्ट सेड ऑन रेडियो कि यार क्या मम्मी मेरी, मैंने ऐसे टिफिन देखा और मुझे ना जितनी सब्जियों के नाम का से होते हैं, खाने की जितनी चीजें का से शुरू है, कद्दू, कटहल, कुंदरू, करेला, कढ़ी, मुझे बिल्कुल नहीं पसंद है। सो अब क्या हुआ, हाँ तो मेरी मम्मी कहती कटरीना तो तुम्हें बहुत पसंद है, शी ऑलवेज लाइक कि कटरीना जरूर पसंद है तुम्हें, कद्दू नहीं पसंद है तुम्हें। सो व्हाट हैपेंड विद मी कि मैंने ऐसे रेडियो पे बोल दिया कि यार बताओ मम्मी हमारी रोज कद्दू बना के रख देती है टिफिन में, और ये भी कुछ कायदे का रखा है, कभी राजमा चावल बना दिया करें, कभी छोला भेज दिया करें। एंड मेरे लिए वो पॉसिबल इसलिए नहीं क्योंकि मेरी माँ, मैं अपने एंड मदर्स, चाहे किसी भी फॉर्म में, यहाँ पे टीचर्स भी है वो भी अगर मदर है, या किसी भी फॉर्म में हो, आपकी है या जैसी भी है, मतलब हैट्स ऑफ टू देम, एक बार जोरदार तालियां उनके लिए, क्योंकि जनरली मुझसे पूछा जाता है कई बार कि यार आपकी जॉब तो कितनी डिफिकल्ट है, आप तो सुबह मतलब कैसे 6:30 बजे अपने स्टूडियो आते हो, जाड़ा गर्मी बरसात हफ्ते में 7-6 दिन कैसे आते हो, तो मैं कहता हूँ कि मैं इसलिए 6:30 बजे आ जाता हूँ क्योंकि मेरे घर में एक माँ है जो 4 बजे उठ जाती है, जो मेरा टिफिन बनाती है, मैं किसी दिन भूखा नहीं रहता हूँ, मैं उनको मेरे से ज़्यादा चिंता रहती है, तो ये होता है। एंड ऑल्सो कुडोज टू द टीचर्स, क्योंकि ये टीचर्स ही होती हैं जो हमारी माँ के बाद में हमको चीज़ों को सिखाती हैं। एक वक्त आता है जैसे मैं भी याद करता हूँ, अरे वो साइंस वाली मैम ने हमें इस बात के लिए डांटा था, बट नाउ आई नो कि मेरे टीचर्स जब मुझे रेडियो पे सुनते हैं उन्हें ऐसा लगता है कि जैसे वो रेडियो पे बोल रहा है, लाइक द फीलिंग ऑफ प्राउड। अब मैम वो चंद्रयान वाला जो आपके साथ इंसिडेंट हुआ होगा, आई गेस आपको ऐसा फील हुआ होगा कि पूरा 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 डीपीएस जानकीपुरम चंद्रयान पे पहुंच गया, ऐसा फील हुआ होगा। आई हैड अ टॉक विद यू एंड यू वर सो प्राउड ऑफ इट। सो क्या हुआ कि मैंने ऐसे रेडियो पे बोला कि यार क्या मम्मी रोज ये सब बना देती है, नहीं कि कभी राजमा चावल बनाया करें, कभी ये बनाया करें, फिर ऐसे बोल दिया, कोई बात नहीं। मेरा शो 11 बजे खत्म होता है, 11:15 पे मेरे गार्ड साहब मुझे आकर के स्टूडियो में बोलते, कहते कि आपसे कोई मिलने आया है। मैं तो कौन है यार, मैं वहां पर गया तो वहां पर एक लेडी थे और एक जेंट्स थे, हस्बैंड वाइफ थे दोनों, एंड लेडी वॉज विद अ शॉर्ट हेयर और 50-55 साल के रहे होंगे वो करीब, तो देवर विद अ झोला और उसमें एक टिफिन था और उसमें राजमा चावल था। एंड व्हाट दे सेड कि ये तुम्हारे लिए लाए हम, तो मैंने कहा क्या है इसमें, तो बोली कि इसमें राजमा चावल है। एंड मैं भूल भी गया कि राजमा, मैंने कहा मैम बाय राजमा चावल के लिए, तुमने बोला था ना तुम्हारी मम्मी की राजमा चावल नहीं बनाती है, तो मैंने कहा ओ सॉरी, थैंक यू सो मच और सॉरी आपको कष्ट दिया, आपने इतना दिल से उसको सुन लिया। यू नो व्हाट शी सेड, शी सेड प्रतीक, शी सेड प्रतीक, 3 years back इन पुलवामा अटैक देयर वॉज अ मोहन थापा हु डाइड इन दैट पुलवामा अटैक, वो मेरा बेटा था और वो राजमा चावल बहुत खाता था, और उस दिन के बाद से, मेरा अकेला बेटा था, उस दिन के बाद से हमारे घर में कभी राजमे चावल नहीं बने थे। एंड टुडे आई वॉज लाइक प्रिपेयरिंग ब्रेकफास्ट फॉर माई हस्बैंड और उसी वक्त तुमने रेडियो पर ऐसा बोला और मुझे पता नहीं ऐसा लगा कि मेरे बेटे ने मुझसे डिमांड करी है कि मुझे राजमा चावल खाना है, और सडन मैं बता रहा हूँ मुझे गूज़बम्स हो रहे हैं। एंड उसके बाद मैंने राजमा चावल बनाया एंड वी जस्ट
लाइक केम हियर, हमने साथ में बैठ करके राजमा चावल खाया, उनका नाम मधु थापा है नाम का, और आज भी इस बात को तीन साल हो गए हैं, कोई ऐसा फेस्टिवल नहीं होता है, कोई ऐसा मेरा बर्थडे नहीं होता है, आई ऑल्सो डू लाइक उनकी एनिवर्सरी होती है, हम एक दूसरे के साथ मोमेंट शेयर करते हैं, मैं उनके घर का एक मेम्बर हूँ, और इस तरीके के हजारों लोग हैं जो मुझे बताते हैं कि आपने उस दिन वो बात करी थी ना, तो मैं उस दिन फेल हुआ था किसी चीज में, तो ऐसा हो गया था। सो जो शब्द है ना, ये ब्रह्म है, गॉड है, वर्ल्ड इज गॉड, और इसकी बहुत ताकत है, हम सब बोल रहे हैं कहीं ना कहीं तो जा रहा है। सो दिस इज ऑल अबाउट रेडियो, एट द एंड ऑफ द डे वी ऑल आर स्टोरी टेलर्स, हम सब कहानी बता रहे हैं, हर इंसान कहानी, टीचर्स भी आपको क्लास में कहानी बताती है, दादी नानी भी आपको कहानी बताती है, रेडियो पर भी हम आपको कहानी बताते हैं। बस रेडियो जॉकी कौन है, वो सक्सेसफुल रेडियो जॉकी है जिसकी कहानी आपको याद रह जाए या जिसकी कहानी का आप पे प्रभाव पड़े, ये है। एंड थैंक यू सो मच डियर जानकी ग्राम फॉर इनवाइटिंग मी, एंड मुझे बहुत अच्छा लगा यहाँ पर आकर के। और एक चीज और बोलेंगे कि प्लीज लिसन टू म्यूजिक, लिसन टू रेडियो ज्यादा से ज्यादा, बहुत अच्छी चीजें हैं, टीवी मत देखो, सब उसमें बेकार बेकार चीजें होती हैं, अखबार पढ़ सकते हो तो जरूर पढ़ो, किताबें अच्छी जरूर पढ़ो, बहुत जरूरी है, और बस लाइफ को एक्सप्लोर करो एंड लिसन टू पीपल। मैम यही कह रही थी और मैम ने आज बहुत अच्छी बात बोली कि एक रेडियो जॉकी अच्छा भाई है जो सबसे अच्छा लिसनर है, सोना और मैम बोथ फॉर सेइंग दिस, सो इन दोनों महिलाओं के लिए जोरदार तालियां। सोना दोनों की मुझे महिला कह रही है, मारूंगी तुम्हें कार करो, ओके थैंक यू सो मच, लॉट्स ऑफ लव टू यू, ओके। और आप में से जितने भी लोग इंस्टाग्राम पर हैं आप प्लीज मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे मेरा कंटेंट कंज्यूम कर सकते हैं, मिर्ची प्रतीक लखनवी ये मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है, मिर्ची प्रतीक के नाम से मैं फेसबुक पर भी हूँ। व्हेनेवर यू फील लाइक कि आपको अपने दिल की कोई बात मेरे शो के थ्रू कहनी है या मुझे किसी मुद्दे को उठाना चाहिए, जस्ट मुझे बताओ और हम उस पर बात करते हैं, ठीक है। थैंक यू, टाइम फॉर टू लॉन्ग, मैं अपने शो पे भी बैठती हूँ तो अब तक आपको मेरा नाम पता चल चुका है। पहले तो ये बताइए कि बिफोर मी टेलिंग यू कि मुझे इन सब की परफॉर्मेंस कैसे लगी, आपको कैसे लगी इन सब की परफॉर्मेंस? क्या बहुत अच्छी, हम लोग हंस रहे थे, खिलखिला रहे थे, वी आर डूइंग एवरीथिंग ओवर देयर, मी एंड प्रदीप। मैं फीवर 104 FM से हूँ एंड मैं ज्यादातर, प्रतीक ने बोल दिया है रेडियो एक यूनिवर्सल मीडियम है, वो सारे जितने भी रेडियो स्टेशन है बस ब्रांड का फर्क है, एक ही तरीके से काम करता है, तो मैं वो बात नहीं रिपीट करूंगी जो प्रतीक ने बोली। ऑफ कोर्स ही इज बीन वेरी राइट विद ऑल द थिंग्स कि आपको एक्सप्लोर करना चाहिए, बहुत सारी चीजें करनी चाहिए, बट मैंने अपनी जर्नी से ना पता है एक दो चीजें ऐसी है जो कि सीखी है जिसने मेरे को एज अ पर्सन मोर ओवर चेंज किया, और जब एज अ पर्सन आप चेंज होते हैं ना देन आप एज अ रेडियो जॉकी एक्सप्लोर करते हैं बहुत ज्यादा, बिकॉज अल्टीमेटली आप पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में डिफ्रेंसिएशन रखते हैं। बट द बेस्ट थिंग अबाउट बीइंग अ रेडियो जॉकी इज यू हैव टू बी एज नेचुरल एज यू कैन, मतलब आप फेक नहीं कर सकते ना बहुत ज्यादा, आप एकदम हाइपोथेटिकल सिचुएशन में जाके अगर ऐसा होता तो ये होता, अगर वो होता तो ये होता, प्रतीक ज्यादा बताएंगे किसने बोला था, देयर वाज एन एब्सोल्यूट पोयम अबाउट इट, बट द बेस्ट थिंग दैट यू कैन डू इज एक्सप्लोर योरसेल्फ। अच्छा रेडियो जॉकी बनने के लिए ऑफ कोर्स लिसनिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, बट मोर देन बीइंग सेंसिटिव, बीइंग एम्पथाइज टुवर्ड्स एवरीवन इज मोर इंपॉर्टेंट, दैट इज द की टू बी अ गुड ह्यूमन, that is the key to be a good radio jockey, because callers जो होते हैं ना, जैसे अभी बहुत सारी callers को आपने सुना, वैसे जब callers हमारे पास आते हैं they have been moments, उसके लिए राजमा चावल आता है, had been a moment where one caller from कानपुर called me, मैं एक दिन पूरे उत्तर प्रदेश का show कर रही थी, 7 station में कर रही थी, एंड ही कॉल मी अप, और जब हमारी 12 लाइनें फुल होती है ना तो आप कोई ना कोई कॉल तो मिस कर देते हो, लाइफ में कुछ ना कुछ तो मिस होता है ना, हर चीज तो नहीं हो सकता भाई, ये जवानी है दीवानी, जिन्होंने देखी उनको पता है, जब नैना कह रही है कि कुछ ना कुछ तो मिस होगा, हर चीज तो आप नहीं पा सकते लाइफ में, तो जब वो कॉलर ना मेरे से 2 बार 3 बार 4 बार मिस हुआ, और जब फाइनली 5th टाइम आई रिसीव्ड हिज कॉल एंड ही स्टार्टेड क्राइंग, और मेरे ऐसे रोंगटे एकदम खड़े हो गए, आई वाज लाइक ओह डिड आई डू समथिंग, क्योंकि जिस चेयर पे आप बैठे हो ना वो चेयर बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली चेयर है, आप डायरेक्ट इंसान से दिल का कनेक्शन रखते हो, अगर कोई मेरी बात से इत्तेफाक रखता है, एंड ट्रस्ट मी व्हेन आई से दिस,
इट्स अ डायरेक्ट मीडियम, लोग आपको तुरंत फोन करके यू नो दे वुड बी लाइक नहीं ऐसा नहीं होता ऐसा होता है, नहीं ऐसा नहीं होता ऐसा होता है, सो यू हैव टू बी वेरी कॉन्शियस अबाउट एवरीथिंग. द बेस्ट थिंग दैट ही सेड टू मी इज लाइक यू नो आप मेरा कॉल उठा नहीं रही थी बट आई कॉल यू अगेन एंड अगेन बिकॉज एक बार आपने अपने शो में बोला था कंसिस्टेंसी इज द की टू सक्सेस, तो आई वॉज बीइंग कंसिस्टेंट बाई कॉलिंग यू अगेन एंड अगेन. And he was just so emotional because होता है ना कि आप बहुत time से एक इंसान को सुन रहे होते हो, उसके life lessons ले रहे होते हो. And plus, very important thing that I would like to tell you, to be a radio jockey, not be good best, मेरे हिसाब से good best average कुछ नहीं होता है. I really think कि हर किसी का competition अपने आप से होना चाहिए. So for example, अगर ये दोनों लड़की आपस में competition कर रही हैं, ठीक है, अब आपस में तो आप लोगों को मतभेद हो सकता है बट अगर आप खुद से कंपटीशन कर रहे हो ना, आप कभी सामने वाले को रूडली नहीं देखोगे, आप कभी भी सामने वाले के लिए कोई अजीब बात अपने जहन में नहीं रखोगे. नाउ दैट विल मेक यू अ गुड पर्सन एंड मोर ओवर अ गुड रेडियो जॉकी. दैट्स द थी. लास्टली एक चीज बस मैं एंड करना चाहूंगी, आई वुडंट टेक दैट मच ऑफ टाइम बिकॉज मुझे पता है मैम टाइम को लेकर काफी ज्यादा डिसिप्लिन्ड होती है. अच्छा पता क्या होता था ना, मैं अभी प्रतीक से ये बात कर रही थी दैट आई एम स्टिल स्केयर्ड ऑफ टीचर्स एंड फॉर्चुनेटली आई हैव ऑलवेज बीन अ टीचर्स लवर. मतलब स्कूल में अच्छे मार्क्स आते थे गलती से ही मेरे, आई वॉजंट अ दैट बैड बेंचर बट मैं बहुत तफरी लेती थी लोगों, तो जब पीछे लोग तफरी ले रहे थे मैं वो से अभी भगा दूंगी मैं यहाँ से, और मैं कहूँ गॉड आई एम स्केयर्ड. वो बच्चों को बोलिए बट देन आई एम स्केयर्ड. यू नो ऑलवेज फॉलो टीचर्स बात. हर चीज ना आपको स्कूल सिखाता है, ओके स्कूल आपको सिखाता है एक अच्छा इंसान कैसे बनना है, स्कूल आपको डिसिप्लिन सिखाता है और डिसिप्लिन बहुत ज्यादा जरूरी है लाइफ में. दैट आई एम टेलिंग यू इट इज इम्पॉर्टेंट बिकॉज मैं रेडियो जॉकी बनने का सपना जब मैं क्लास 10th में थी ना मैंने तब से देखा है. आई एम लिविंग माई ड्रीम एंड कोई भी अगर कहता है ना दैट तुम्हारा सपना पूरा नहीं होता, नो तुम्हारे सपने पूरे होते. कोई जैक नहीं था, एवरेज स्टूडेंट एवरेज, मेरे पूरे पूरे खानदान में नो वन इज फ्रॉम मीडिया बट या नो टैबू किड्स, नेपोटिज्म नहीं था, कोई जात नहीं था. मैंने हमेशा सुना था कि अगर आपका कोई जात नहीं है तो आप नहीं कर सकते. अब बुरा बहुत लगा बट क्योंकि मैं बहुत शिद्दत से चाहती थी तो पूरी कायनात ने मुझे रेडियो जॉकी की फील, रेडियो फील से यू नो कनेक्ट कर दिया. सो अगर आप कोई सपना देख रहे हो आपको उसको मुकम्मल करना है वो होगा. तीन चीजें इंपॉर्टेंट बहुत इंपॉर्टेंट होती है. अगर आप किसी के थ्रू जाते हो ना दैट इज ओके, कोई बुरी बात नहीं है किसी के थ्रू जाना बट आप वो दरवाजे के अंदर तो चले जाओगे बट उस दरवाजे के अंदर टिकने के लिए आपके अंदर वो शिद्दत, वो मेहनत, वो काबिलियत होनी चाहिए कि यू नो वो आपको वहां तक टिका के रख दे. लेक्चर तो नहीं लग रहा है किसी को, नहीं प्रेशर में तो नहीं बोल रहा नो मैम, जैसे प्रतीक ने पूछा था मैं भी पूछ रहा हूँ, प्रेशर में मत बोलना नो मैम. सो इट्स जस्ट हार्ड वर्क, डिसिप्लिन एंड जस्ट बी अ गुड ह्यूमन, बी कंसिस्टेंट विद व्हाट यू डू. मैं हमेशा से ना ऐसी थी नहीं, रेडियो ने मुझे बहुत बदला है. मैं मतलब रात में सोकर दोपहर में 2-3 बजे उठने वाली लड़कियों में से थी, कोई फर्क नहीं पड़ता था लाइफ में क्या हो रहा है. बट जब मुझे मॉर्निंग शो मिला 1 महीने तक मेरी आंखें लाल रहती थी बट देन यू गॉट टू डू वॉट यू गॉट टू डू. उसने मेरे को ऐसा पर्सन चेंज किया, लाइफ स्टाइल आपकी चेंज हुई. सो प्लीज ऑलवेज लिसन टू योर टीचर्स, ऑलवेज लिसन टू योर पेरेंट्स, लिव इन द मोमेंट. आज का टाइम एंजॉय करो, कल जो होगा वो देखा जाएगा क्योंकि आप आज जैसा करते हो वो आपका कल डिसाइड करता है और वो आपका बीता हुआ कल भी होता है. सो ऑलवेज एंजॉय वॉट यू डू टूडे. आप इंजॉय करोगे, आप मस्त रहोगे, आप लोगों को मस्त रखोगे, आप लोगों को एंटरटेन करते रहोगे एंड नो वंडर आई कुड सी एवरीवन ओवर हियर वन डे यू नो टेलिंग अदर डीपीएस स्टूडेंट्स कि आप ये करो आप वो करो. तो थैंक यू सो मच, आई एम सो डिलाइटेड टू बी हियर. थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मैम, आई एम सो डिलाइटेड. मैं बार बार लोगों को देखती हूँ ना, आई फील ऑब्लाइज्ड. मुझे लगने लगा जब मेरे कभी बच्चे हुए तो मैं इधर ही डालने वाली हूँ. आई एम लाइक प्लीज गो हियर, आई नो पीपल ओवर देयर, आई अपेरेंटली नो देम एल्स. मैंने मुझे पता नहीं है बट मैं जस्ट एकदम ऑनेस्टली पूछ रही हूँ कितने लोगों के पास फोन है क्या इधर. ओ माय गॉड, व्हाई गॉड इस उम्र में मेरे पास नहीं था.
डू यू गाइस हैव यहां पे फोन? मैं बस लाइक अभी बताती हूं सबको एक एक करके किस किस के पास यहां फोन है. डू यू गाइस हैव फोन? पर्सनल फोन है तुम लोग के पास? ओह गॉड, दे आर वेरी लकी. आई डिड नॉट, आई हैड स्लैब्स नॉट फोन्स. I had slaps and slaps the moment, but no phones in my life. Okay guys, you are lucky. Okay guys, you are lucky. I heard you. Thank you so much. But ठीक है, अगर आपके पास फोन है, that's good. Also, मैंने ये चीज इसलिए पूछी है because of one reason. आज की डिजिटल दुनिया में बहुत जरूरी है ऑथेंटिसिटी पे बिहेव करना. ठीक है, बहुत जरूरी है ऑथेंटिक चीजें देखना. बहुत जरूरी है ऐसे कंटेंट को इग्नोर करना जो आपकी मेंटल हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है. ये बहुत ज्यादा जरूरी है मेंटल हेल्थ के लिए. मेंटल हेल्थ में बता देती हूँ थोड़ा सा. इट एग्जैक्टली मींस जो आपको परेशान करता है. कोई भी कंटेंट जो आप सोशल मीडिया पर देखते हो, मैं सोशल सोना के नाम से जानी जाती हूँ ऑन एयर, तो मैं ज्यादातर कंटेंट कंज्यूम करती हूँ. कोई भी अगर आपको परेशान करे ना, किसी का कंटेंट देखकर आप फीड पे देख रहे हो, तो जस्ट इग्नोर दैट कॉन्टेंट. दैट्स अ फर्स्ट स्टेप टू इग्नोर अ कॉन्टेंट एंड माइंड योर मेंटल हेल्थ. क्योंकि आजकल हर एज ग्रुप के बच्चों के पास सब कुछ है, बट आपको क्या देखना है ये आपको तय करना है. एंड ऑफकोर्स पेरेंट्स भी इसमें बहुत बड़ी जिम्मेदारी निभाते हैं, टीचर्स भी इसमें बहुत बड़ी जिम्मेदारी निभाते हैं. सो आई एम श्योर यू ऑल आर गोइंग टू बी अ गुड ह्यूमन बीइंग, यू ऑल आर गोइंग टू बी अ वेरी गुड रेडियो जॉकीज, यू ऑल आर गोइंग टू बी वेरी वेरी सक्सेसफुल इन योर लाइफ. तहे दिल से आपको मैं शुभकामनाएं देना चाहती हूँ थोड़े हिंदी में, एंड बेस्ट विशेस टू ऑल ऑफ यू इन इंग्लिश एज वेल. बाकी यार मस्त रहो, लाइफ एंजॉय करो. वो मेरी प्रोड्यूसर है आजी, एक बार गिव इट अप फॉर हर आल्सो. शी इज वर्किंग इन रेडियो विद मी एंड वेरी पोटेंशियल गर्ल. तो कई बार आपको मेहनत वहां पहुंचने के लिए यहां से गुजरना पड़ता है, तो यहां से कभी गुजरना मत भूलना. वो प्रोसेस को हमेशा फॉलो करना to be a good radio jockey. Thank you so much, TPS Jockey Club. It was lovely being with you. Thank you. Whew. मैं तेज बोलूंगी, माइक पे तो बहुत तेज आवाज आएगी. Thank you everyone.